बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं वकार खान और आप देख रहे हैं वकार खान पेंट वर्कशॉप यूट्यूब चैनल। मेहरान का सारा बॉडी पार्ट्स नया डाला गया है। आप देख सकते हैं कि इसका जितना भी पार्ट्स है वो सारा नया है। नया पार्ट्स डालने के बाद अक्सर औकात मालिकान के जहन में ये सवाल आता है कि हमने नया पार्ट्स डाला है और इसके ऊपर जो पेंटिंग का ख़र्चा है वो भी कम आएगा और पेंटर की जो मेहनत है वो भी कम आएगी। तो आपको बताता चलूं कि नहीं, ये जो आपकी सोच होती है ये गलत होती है, क्योंकि इस पर मेहनत जो है पेंटर की वो ज़्यादा होती है। अगर पुराना बॉडी पार्ट्स है गाड़ी में और उसके अंदर पेंटिंग का काम है तो उसमें तो पुराना जो भी प्राइमर पुटीन जो कुछ भी होता है वो उसके हिसाब से जो है उसमें दोबारा फिलिंग करके और उसे प्राइमर मारकर पेंट कर देता है। बहरहाल जब नया पीस होता है तो नई पीस के साथ मेहनत बहुत ज़्यादा होती है। उसकी वजह कुछ ये है कि नए पीस से नए जो बॉडी पार्ट्स होता है उससे प्राइमर को रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है। उसकी वजह यह है कि अगर आप ये रिमूव नहीं करते या नहीं करवाते तो कुछ अरसे के बाद जो है वो आपकी गाड़ी का जो रंग है वो नीचे वाले प्राइमर की ताकत को बर्दाश्त नहीं कर सकता और कुछ अरसे के बाद ज़्यादा से ज़्यादा 1 साल के बाद जो है वो उखड़ना शुरू हो जाता है। जबकि अगर आप उसकी अच्छे तरीके से सफाई करते हैं या करवाते हैं तो उसके बाद ये जो है काफ़ी अरसा आपका निकाल जाता है और ये इतनी आसानी के साथ उखड़ता नहीं है। इन जो नया सामान होता है इस सामान में अक्सर औकात जो है वो लगा होता है, प्राइमर लगा होता है या कलर हुआ होता है। अगर उसमें कलर हुआ है तो कलर का तो कोई इशू नहीं, कलर के ऊपर आप दोबारा सैंडिंग करके उसे कलर कर सकते हैं। अगर उसके ऊपर अस्तर लगा हुआ है प्राइमर तो उसे रिमूव करना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो प्राइमर होता है उसकी इतनी ताकत नहीं होती कि वो आपके ऊपर वाले रंग को बर्दाश्त कर सके। अक्सर औकात तो रंग डालते वक्त ही जो है नीचे से उभलना शुरू हो जाता है। अगर उस वक्त ना उभले तो कुछ अरसे के बाद उखड़ना शुरू हो जाता है। तो इसको रिमूव करना ज़रूरी होता है और इसको रिमूव करने का जो तरीका है वो एक सैंडिंग पेपर के ज़रिए से आप इसको रिमूव कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर आप इसे उतारना चाहते हैं और उतरवाना ज़रूरी भी है, और अगर इसे ख़ुद उतारना चाहते हैं या पेंटर के ज़रिए से उतरवाना चाहते हैं तो मैं बेहतर मशवरा ये दूंगा कि अगर वो सैंडिंग पेपर के ज़रिए से उतारें तो ज़्यादा बेहतर है। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि पेंट रिमूवर भी मिलता है, पेंट रिमूवर के ज़रिए से उतारा जाए तो क्या वो ठीक नहीं? तो मैं आपको बताता चलूँ कि पेंट रिमूवर के ज़रिए से पेंटर के लिए तो आसानी है, वो दस्ती उसके ऊपर पेंट रिमूवर लगाएगा और 15-20 मिनट में एक पीस जो है वो आसानी के साथ साफ़ कर लेगा। और उसके बाद फिर उसकी जो सैंडिंग होगी, जो चादर की सैंडिंग होगी वो बहुत ही ज़्यादा होती है और उससे बेहतर यह है कि एक ही दफ़ा सैंडिंग पेपर के साथ ही उतारा जाए तो वो बेहतर है। जो पेंट रिमूवर का ख़र्चा है वो भी बच जाता है और इसके साथ सफाई जो है वो भी बहुत आसानी के साथ आ जाती है। अब सवाल यहाँ पर पैदा होता है कि अगर सैंडिंग पेपर के साथ रिमूव किया जाए इस प्राइमर को तो क्या ये कौन से नंबर के सैंडिंग पेपर के साथ रिमूव होगा? तो मैं आपको बताता चलूँ कि आप इस प्राइमर को 120 नंबर और 150 नंबर के पेपर के साथ रिमूव कर सकते हैं। इसमें आप 220 नंबर का पेपर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहरहाल मैं एक बेहतर मशवरा ये दूंगा कि 220 नंबर का पेपर आप इस्तेमाल ना करें और ना ही करवाएं, क्योंकि 220 नंबर का या 320 नंबर का पेपर के साथ ये रिमूव तो हो जाता है पर उसके साथ जो नीचे चादर होती है वो इतनी चिकनी हो जाती है, जब आप उसके ऊपर अस्तर डालते हैं और उसके साथ हल्की सी कोई सी भी चीज़ टच होती है तो वो जो है दस्ती उसका जो कलर है वो बहुत दस्ती और जल्दी में उतर जाता है। जबकि आपने जब 150 या 120 नंबर के पेपर के साथ इसे सैंडिंग किया होता है तो इस चादर के अंदर छोटी छोटी खराशें बन जाती हैं और उन खराशों की मदद से जो है वो प्राइमर की जो ताकत होती है वो काफ़ी अर्सा रहती है जो आप दूसरा प्राइमर लगाते हैं उसके ऊपर। अक्सर औकात लोग ये सोचते हैं कि
हमने नया सामान डलवाया, इसमें पुटीन की ज़रूरत नहीं होगी। तो मैं आपको बता दूं कि जब नया सामान लगवाते हैं तो उसमें बेसिक तो ज़्यादातर पुटीन की ज़रूरत नहीं होती, पर कुछ ऐसी जगहें होती हैं जहां पर पुटीन की ज़रूरत होती है। इसमें छोटे छोटे से डेंट्स होते हैं जो कि या फिटिंग के दरमियान जो है या दौरान उसमें छोटे डेंट पड़ जाते हैं, जिसकी फिनिशिंग करना ज़रूरी होता है। और उसके अलावा यह सामान आपने जहाँ से ख़रीदा या जहाँ से आपने ख़रीदा उनके पास जहाँ से आते वक्त उसमें हल्के फुल्के डेंट पड़ जाते हैं या फिटिंग के दौरान, तो उसको जो है उसके ऊपर पुटीन लगाना ज़रूरी होता है। तो ये जैसे एक पुरानी गाड़ी को पुटीनों में तैयार किया जाता है, उस तरह की पुटीन इसके ऊपर नहीं लगती, माइनर सी पुटीन लगती है, पर थोड़ी बहुत पुटीन लगती लाजमी है। और आपको इस वीडियो में बताएंगे कि जब पुटीन लग जाती है तो पुटीन क्या चादर के ऊपर कितना अरसा निकालेगी और उसके साथ साथ इसकी जो फिनिशिंग है वो कैसे करनी है। तो जहाँ जहाँ पर ज़रूरत होगी, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस से जितना भी प्राइमर था वो रिमूव कर दिया गया, और उसके बाद जहाँ पर पुटीन के फिलिंग की ज़रूरत है पूरे दरवाज़ों के ऊपर पुटीन नहीं लगेगी और ना ही पूरे उसके ऊपर पुटीन लगाने की ज़रूरत है। तो जहाँ जहाँ पर फिटिंग के दौरान या सामान लेकर आते वक्त वहाँ पर इसके ऊपर जो डेंट पड़े थे उसे अच्छे तरीके से साफ़ किया गया, और साफ़ करने के बाद उसके ऊपर पुटीन की जो फिलिंग है वो करेंगे। और इस तरीके से पुटीन की फिलिंग करने के बाद इसे आप 150 या 120 नंबर के पेपर के साथ अच्छे तरीके से सैंडिंग कर सकते हैं। और सैंडिंग करने के बाद इसके ऊपर एनसी पुटीन अक्सर लोग लगाते हैं, जिसे डीको पुटीन भी कहा जाता है। बहरहाल जब नई चादर हो या नया पीस हो तो उसके ऊपर डीको पुटीन मतलब कि एनसी पुटीन जो है वो लगाने की ज़रूरत नहीं होगी, उसमें आपको प्राइमर लगाना ज़रूरी होगा। और जैसे ही आप सैंडिंग कर लेते हैं पुटीन की, तो पुटीन की सैंडिंग के बाद इसके ऊपर प्राइमर जो है वो ज़रूरी होगा लगाना। प्राइमर लगाने के बाद अगर ज़रूरत है आप चेक करेंगे, अगर ज़रूरत है तो उसके ऊपर फिर दोबारा एनसी पुटीन लगाई जाएगी। एनसी पुटीन जो है वो बिल्कुल बारीक होती है, और एनसी पुटीन की जो फिलिंग होती है उससे कोई खड्डे वगैरह नहीं भरे जाते, ना ही उसके साथ कोई डेंट कवर होते हैं। जबकि उससे छोटी मोटी जो खराशें होती हैं या हल्की फुल्की जो डॉट्स होते हैं जो कि स्टील पुटीन में रह जाते हैं, तो उन्हें कवर किया जाता है। और वो प्राइमर के ऊपर ज़्यादा मजबूत रहती है बनिस्बत चादर के ऊपर एनसी पुटीन काम नहीं करती, जबकि चादर के ऊपर सिर्फ़ और सिर्फ स्टील पुटीन जो है वो काम करती है। अगर आपके जहन में और भी कोई सवाल है तो आप कमेंट के ज़रिए से पूछ सकते हैं। अभी आप देखेंगे कि हम इसे प्राइमर लगाएंगे, और प्राइमर जो है जैसा कि आपने देखा कि स्टील पुटीन की फिलिंग की गई नए पीसों के ऊपर, और स्टील पुटीन इतनी कोई ज़्यादा नहीं लगी, ये पूरी एक साइड के ऊपर जो है टोटल पाव पुटीन भी नहीं लगी, और इसमें बग़ैर पुटीन के जो है हमारी ये साइड तैयार हो जाएगी। इसे हम बग़ैर पुटीन के कह सकते हैं। इसमें पुटीन माइनर सी पुटीन ही है, टोटल पाव पुटीन भी नहीं लगी, और एक साइड हमारी रेडी हो चुकी है। रेडी होने के बाद इसके ऊपर अस्तर लगाना ज़रूरी है। अस्तर के दो फ़ायदे हैं। अस्तर जब आप लगाएंगे तो एक तो जो आपकी जो बेस आपने बनाई है तैयार कर रहे हैं उसका आपको अंदाज़ा हो जाएगा। दूसरा, जो आपने सैंडिंग की है साफ़ चादर की, उस चादर के ऊपर दोबारा जंग वगैरह नहीं लगेगा। इसमें अभी माइनर से चेक किया जाएगा कि छोटे छोटे खराशे या छोटी छोटी जो डॉट्स हैं उसे एनसी पुटीन के ज़रिए से कवर किया जाएगा, और इस तरीके से हमारी गाड़ी की जो एक साइड है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो नए पीसों पर अगर पेंट करवाते हैं तो उसका तरीक़ाकार कुछ इसी तरीके से है। तो उम्मीद करता हूँ कि समझ आ चुका होगा। तो मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आपका अपना YouTube चैनल वकार खान पेंट वर्कशॉप के साथ जुड़े रहने का शुक्रिया। अल्लाह ने कहबान।